क्या आपने कभी सोचा है कि हम जम्हाई क्यों लेते हैं? क्या यह सिर्फ थकान की निशानी है या इसके पीछे कोई गहरी वैज्ञानिक वजह छिपी है? और सबसे बड़ी बात, क्या जम्हाई सच में कंटेजियस होती है? अगर कोई आपके सामने जम्हाई ले तो क्या आपको भी आ जाती है? आज के इस वीडियो में हम जम्हाई से जुड़े चौंकाने वाले तथ्य, साइंस, डेटा और मजेदार बातें जानेंगे जो आपको हैरान कर देंगी। तो वीडियो को पूरा देखिए और आइए जम्हाई की रहस्यमयी दुनिया में डूब जाते हैं। तो अगली बार जब आप जम्हाई लें तो याद रखें कि यह सिर्फ थकान का संकेत नहीं, बल्कि आपके दिमाग की एक जरूरी प्रक्रिया है